तो ओके, गुड इवनिंग ऑल, ग्रीटिंग्स फ्रॉम द लीगल काउंसिल. सो जस्ट फॉर द दिस इज अ डे टू ऑफ अ 3 डे लेक्चर. सो जस्ट फॉर द बेनिफिट ऑफ बोथ ओल्ड एंड न्यू पीपल हियर, आई विल गो थ्रू अ क्विक रिकैप ऑफ द थिंग्स डिस्कस्ड इन यस्टरडेज लेक्चर. नॉट टू वरी, वी विल बिगिन विद द एग्जैक्ट केशन एंड द भारती जजमेंट इन टूडेज लेक्चर इटसेल्फ. यस्टरडे वी डिस्कस्ड ऑल द केसेस लीडिंग अप टू दैट. सो प्लीज लिसन, दिस इज अ क्विक रिकैप. So, first we come to the conflict between two articles of the Constitution. These articles were Article 13, Clause 2 and Article 368. What Article 13, Clause 2 said, relevant to this case, is that any law enacted by the Parliament can be reviewed by the Supreme Court, and if that law abridges the fundamental rights in any way, the Supreme Court can hold it unconstitutional. And what Article 368 says was procedure given to the Parliament for amending the constitution. So the first case where these laws came in conflict, first you must understand the background that just after independence, there was a zamindari system which has just been abolished. And there were 1% of the people, the zamindars, who had all the lands while all the majority of people worked under them. So there was great inequality of wealth.
So to rectify this, the government seek to take the lands from these people and give them in exchange a cash or another smaller land or pay them back in any way, and then use the land for equitable distribution of wealth. To that effect, they brought out many laws called Land Acquisition Act or Land Reforms Act, and these laws started getting challenged in the high court, respective high courts, as the right to property was also a fundamental right at that time. So the government was forced to bring the first amendment, which introduced the ninth schedule in the constitution. And the basic logic was that anything you add in the ninth schedule, any act, any law you add in the ninth schedule cannot be reviewed by the Supreme Court, and hence it cannot be held unconstitutional. This first amendment and the concept of ninth schedule was challenged with the first important case of Shankari Prasad Dev versus Union of India. Here, a five-judge bench for the first time propounded a difference between legislative power of the government and constituent power of the government. What they said was that the government has a legislative power which it exercises in the ordinary legislative process to enact statutes and delegated legislature. But the power to amend the provisions of constitution itself come under another head called constituent power of the government. And Article 13, which says uses the word law, which can be reviewed by the Supreme Court, declares only this legislative power as law and not constituent power. So in conclusion, they said that constitutional amendments are not law and they cannot review the First Amendment, whether it is right or not. The second case was Sajjan Singh versus State of Rajasthan, where another five-judge bench by a 3-2 majority declared the exact same thing, saying this is a constituent power and does not come under the purview of Article 13 for the court to be to review it. There is an interesting fact in Sajjan Singh that Justice Mudholkar, in his dissenting opinion, that is not the majority opinion, in his dissenting opinion, he used a judgment of a Pakistani Supreme Court to enact what he called the basic features of the constitution. And for the first time, a glimpse of the basic structure came into picture when Justice Mudholkar said in his dissent that there are certain basic features of this constitution and they should not be amended. But this view did not earn the majority opinion. And then we come to the 11 judge bench of Golaknath versus State of Punjab. In Golaknath, the government thought by 11 judge bench that they would resolve the issue one and for all, but they received another blow. When the 11 judge bench held that they cannot amend the fundamental rights of the constitution, the 11 judge bench declared three important points. That Article 368 only said procedure for amendment of the constitution. It did not give power to amend the constitution. That power is comes under Article 245, which is the ordinary legislative process, and hence it is reviewable under Article 13. It further said that the power to amend does not include the power to add or remove part, like Article 31A, 31B. It only makes small changes in some. And in this way, the Golaknath case held that fundamental right cannot be amended by the parliament. It was followed after some judgments like the Privy Purse case with the case of Keshav Nanda Bharti versus State of Kerala. And this will be dealt in today's session. Thank you. Okay, good evening, everyone. If you can hear me and see me, if my audio and video is visible, just mention in the chat yes or no. I'll just check it. I will start by thanking Ankit. It was a very crisp recap of yesterday's session. Okay, so first of all, let me begin with welcoming all those jo log aaj pehli bar aa rahe ho is session mein. Recap aapne dekh liya hai. And welcome again all those who came yesterday and are coming today again. I ensure you aaj Keshav Nanda Bharti judgment finally deal kiya jayega. Today's session is entirely on Keshav Nanda Bharti. द मेजोरिटी जजमेंट द माइनॉरिटी जजमेंट एग्जैक्टली क्या हुआ था उसके बाद उसके पहले सब कुछ आज कंप्लीट हो जाएगा केशवानंद भारती में एंड टुमारो वी विल बी डीलिंग विद द रिपरकशंस ऑफ द केशवानंद भारती जजमेंट
बिफोर आई बिगिन एक शॉर्ट गाइडलाइन, कल का हमने जो प्रोसेस यूज किया था क्वेश्चन आंसरिंग के लिए उसे हम हटा रहे हैं, ज्यादा लोग क्वेश्चन नहीं पूछते अगर हैंड रेज करने का अपॉर्चुनिटी हो तो. यू कैन चैट, ओके, यू यूज द चैट ऑप्शन इन द मोर मेन्यू. आप अपने क्वेश्चन चैट ऑप्शन में डालो, जो भी क्वेश्चन है. वी हैव आकृति विद अस, जो भी क्वेश्चन आएगा आकृति रेज हैंड करेगी, मैं उसे अनम्यूट करूंगा, आपके क्वेश्चन आंसर कर दिए जाएंगे. प्लस हम लास्ट के 5 मिनट्स आफ्टर द सेशन क्वेश्चन आंसरिंग के लिए रखेंगे, जिससे भी क्वेश्चंस हो वो लास्ट के 5 मिनट्स में और पूछ सकता है, कोई क्वेश्चन अनआंसर्ड रह जाए या बाद में आपको ध्यान में आए क्वेश्चन या कल के सेशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो वो आप लास्ट के 5 मिनट में स्टार्ट कर सकते हो. ठीक है, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का सेशन. तो लेट मी बिगिन विथ फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, केशवानंद भारती में चैलेंजेस क्या होने वाले हैं. स्टार्ट करते हैं 24th Amendment से. ओके, हमने कल ये डिस्कस किया था बट बहुत शॉर्ट में मैं ये बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये 24th Amendment से आर्टिकल 368 में एग्जैक्टली क्या चेंजेस आए थे. ठीक है, तो हमने देखा था 3 चेंजेस आए थे. पहला, आर्टिकल 368 में पावर वर्ड ऐड कर दिया गया था जो कि कल नहीं था. दूसरा, अमेंड द मीनिंग ऑफ अमेंड. आई सी गोलकनाथ में कोर्ट ने कहा था एड रिपील और वेरिएशन नहीं कर सकते क्योंकि अमेंड का मतलब होता है बेसिकली चेंज करना. इसे भी ऐड कर दिया गया कि अमेंड ऑल्सो मीन्स एडिशन वेरिएशन एंड रिपील. और तीसरा, ऐसी गोलकनाथ में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि बेसिकली आर्टिकल 13 के अंदर लॉज जुडिशियली रिव्यूएबल होते हैं और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक लॉ है, इसलिए यहाँ बॉटम में देखो व्हाइट में आपको दिखेगा, मैं मार्क कर दे रहा हूँ, इसलिए क्लॉज 3 को ऐड किया गया जिसमें लिखा है नथिंग इन आर्टिकल 13 शैल अप्लाई टू कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स. इसका मतलब इसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लॉज नहीं है और उनको चैलेंज नहीं किया जा सकता. अब बिसाइड्स 24th Amendment 3 और इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स आए थे. ठीक है, पहला है 25th Amendment जो कि प्रोवाइड करता है कंपल्सरी एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर्टी. 26th Amendment जिसने प्रीवी पर्स ले लिया. तो बेसिकली प्रीवी पर्स हमने कल समझाया था, शॉर्ट में मैं आपको बताता हूँ. इंडिपेंडेंस के टाइम पे अग्रीमेंट हुआ था किंग्स और इंडियन गवर्नमेंट के बीच में कि इंडियन गवर्नमेंट उन्हें कुछ अमाउंट ऑफ मनी देती रहेगी, उसे कहते हैं प्रीवी पर्स. गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि इकोनॉमिक कंडीशंस अच्छे नहीं है, प्रीवी पर्स को अब हटाना पड़ेगा. 26th Amendment से उसे हटा दिया गया. और लास्ट 29th Amendment, 9th Schedule के बारे में अंकित ने मेंशन किया, मैं उसे एलैबोरेट करता हूँ. 9th Schedule बेसिकली जुडिशियल रिव्यू से बार कर देता है लॉज को. तो केरला लैंड रिफॉर्म्स एक्ट और इसी एक्ट का अमेंडमेंट जो कि 1969 में आया था उसे 9th Schedule में ऐड कर दिया गया. इसका मतलब उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता. ठीक है, तो ये सारे अमेंडमेंट्स जो है इन्हें चैलेंज किया गया केशवानंद भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला में. तो केस का जजमेंट आया था 24th April 1973. और हाँ, जब मैं ये डेट देखता हूँ तो एक और चीज याद आता है, आई एम नॉट श्योर सबको पता होगा बट काफी लोगों को पता होगा, 1973 24th April इज आल्सो नोन फॉर सचिन तेंदुलकर्स बर्थडे. एनीवे, प्रोसीडिंग अहेड, इसमें पहली बार इंडियन सुप्रीम कोर्ट में 13 जजेस बेंच बैठे थे बिकॉज 11 जजेस बेंच ने आईसी गोलकनाथ में ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट फंडामेंटल राइट्स को वैलिड नहीं कर सकता. इसलिए 13 जज बेंच बैठे थे इसे सॉर्ट आउट करने के लिए कि क्या आईसी गोलकनाथ सही था या गलत था. लेकिन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, रेशियो जो आया वो बहुत स्मॉल मार्जिन से आया. इसका मतलब 7 for majority and 6 for minority. लेकिन इससे पहले हम लोग आगे बढ़े, केस में एग्जैक्टली हुआ क्या था. बेसिक मैंने आपको बताया अमेंडमेंट्स चैलेंज हुए थे. ठीक है, ये आप सबको पता है कि पिटिशनर के साइड से पालकी वाला ने आर्ग्यू किया था. बहुत लोगों को ये लगता है कि केशवानंद भारती ने पालकी वाला को अपॉइंट किया था आर्ग्यू करने के लिए, बट ऐसा नहीं था. ये है सीक्रेट फैक्ट, ये है आपका आज का फैक्ट नंबर 1 और हमारे इस सीरीज ऑफ लेक्चर का फैक्ट नंबर 4. हमने कल 3 फैक्ट डिटेल में डिस्कस किए थे, उसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल विजिट कर सकते हो या आप हमारे वेबसाइट पे स्लाइड्स देख सकते हो. आज हम प्रोसीड करते हैं फैक्ट नंबर 4 के साथ. एग्जैक्टली क्या था इस केस का फैक्ट, आपको याद है मैंने आपको बताया था केरला लैंड रिफॉर्म्स एक्ट और इसका अमेंडमेंट आया था 1969 में. ये अमेंडमेंट 1969 में जो आया था ये अलाउ करता था केरला गवर्नमेंट को प्रॉपर्टीज एक्वायर करने के लिए, और जिसको यूज करके केरला गवर्नमेंट ने केशवानंद भारती नाम के एक बंदे का, ही वॉज द ओनर एंड मैनेजर ऑफ एडनीर मट, एडनीर मट वॉज इन केरला, उसके प्रॉपर्टी को एक्वायर करने की कोशिश की, जिससे केशवानंद भारती ने 1970 अराउंड फेब्रुअरी मार्च 1970 में केशवानंद भारती ने उसे चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट में बोल के कि ये उसके राइट टू प्रॉपर्टी का वायलेशन है. केशवानंद भारती के रिट पिटीशन में 5 और रिट पिटीशन ऐड हो गए जिसमें से कुछ प्रीवी पर्स को चैलेंज करते थे, कुछ 25th Amendment को चैलेंज करते थे.
और उसके बाद 13 जज बेंच बैठाया गया डिसाइड करने के लिए पावर ऑफ एक्सटेंट ऑफ पावर क्या है। अब पालकी वाला पिक्चर में कहाँ है? कहीं नहीं। बेसिकली इसके बाद सोली सोराब जी, उस टाइम सोली सोराब जी इंडिया में थे, सोली सोराब जी ने पालकी वाला को बताया कि एक 13 जज बेंच बैठाया गया है और ये डिसीजन इंडियन डेमोक्रेसी को अफेक्ट कर सकता है। तो पालकी वाला जो कि इंडिया में उस टाइम नहीं थे, उन्होंने ये केस फिर अपने आप हैंडल किया। तो बेसिकली केशव नंद भारती ने उन्हें अपॉइंट नहीं किया, देयर वाज नो पिटिशनर काउंसिल रिलेशनशिप, सबके अपने काउंसिल थे, बट पालकी वाला को सोली सोराब जी और फली नरीमन ने इन्फॉर्म करके बताया और उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया कि वो ये केस आर्ग्यू करेंगे क्योंकि ये इंडियन डेमोक्रेसी को अफेक्ट करता है। तो ये है आपका फैक्ट नंबर 4। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। मैंने नहीं सोचा था कि मैं आर्ग्यूमेंट से डील करूंगा एग्जैक्टली पालकी वाला और सीरवाई का, बट कुछ लोगों ने गूगल फॉर्म में स्पेसिफिकली रिक्वेस्ट किया कि थोड़ा बहुत हाईलाइट करें, तो मैंने शॉर्ट में हाईलाइट किया कि एग्जैक्टली क्या आर्ग्यूमेंट्स थे। तो स्टार्ट करेंगे पिटिशनर के साइड से, नानी पालकी वाला का क्या आर्ग्यूमेंट्स था। तो ये आप देख सकते हैं, ये नानी पालकी वाला है, ये उनके टीम ऑफ लॉयर्स हैं, ये अजय दीवान है वो उन्हें हेल्प करते थे, ये सोली सोराब जी हैं उस टाइम के, और ये मुझे आइडिया नहीं ये कौन है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं एग्जैक्टली पहला आर्ग्यूमेंट क्या था जो पालकी वाला ने कोर्ट में रखा। ये अब तो बेसिकली फर्स्ट थिंग व्हाट इज सेड, मैं इसे लाइन बाय लाइन पढ़ के आपको समझाऊंगा। अ क्रिएचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, बेसिकली यहाँ पे पालकी वाला रेफर करे पार्लियामेंट को, ठीक है, क्योंकि पार्लियामेंट इज अ क्रिएचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बिकॉज इट इज क्रिएटेड अंडर आर्टिकल 79 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, इसलिए वो कह रहे हैं कि अ क्रिएचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कैन नॉट एनलार्ज इट्स ओन पावर। तो बेसिकली आर्टिकल 368 को यूज करके पार्लियामेंट अपने पावर को इतना नहीं बढ़ा सकता कि वो अपने ही क्रिएटर, अपने क्रिएटर मतलब कॉन्स्टिट्यूशन को ओवर रूल कर दे, ओवर द कॉन्स्टिट्यूशन, बेसिकली सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, तो पहला आर्ग्यूमेंट ये था कि पावर ऑफ अमेंडमेंट है बट इतना नहीं कि कॉन्स्टिट्यूशन को ही पूरा चेंज कर दिया जाए और अपने आप को कॉन्स्टिट्यूशन से ऊपर बता दिया जाए। ठीक है, नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट पालकी वाला का, ये आर्ग्यूमेंट है पालकी वाला का जो लीड किया बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन में। ही सेड दैट एन अमेंडमेंट ऑथराइजिंग पार्लियामेंट टू ऑल्टर और डिस्ट्रॉय ऑल और एनी ऑफ द एसेंशियल फीचर्स बेसिक एलिमेंट्स एंड फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मस्ट बी हेल्ड इलीगल एंड वॉइड। तो ये जो तीन टर्म इन्होंने यूज किए, एसेंशियल फीचर्स, बेसिक एलिमेंट्स एंड फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, ये तीनों टर्म को इंटरप्रेट करके इस केस में जस्टिस खन्ना ने प्रोपाउंड किया द बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, वो भी हम डील करेंगे जब जस्टिस खन्ना का जजमेंट पे आएंगे। आगे के आर्ग्यूमेंट्स में देखते हैं। अब कुछ लोगों ने ये भी पूछा कि कौन से केसेस यूज किए गए थे, प्रैक्टिकली बहुत सारे केसेस यूज किए गए थे, बट मैंने वो केस यूज किया है जो स्ट्रांगली रिलाइड था, जो जजेस ने कहा है कि पालकी वाला स्ट्रांगली रिलाइड ऑन दीज केसेस। तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट केस है रियान केस। तो बेसिकली केस का एक्चुअल नाम है स्टेट वर्सेस लेनिन, ये क्रिमिनल केस है, रायन इसमें विक्टिम थे इसलिए इसका नाम स्टेट है, क्योंकि विक्टिम का नाम हम लोग यूजुअली नहीं लिखते क्रिमिनल केस में, तो इसलिए इसे कहते हैं रायन केस। बेसिकली ये केस आयरलैंड का केस है, आयरलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 50 अलाउ करता है आयरिश पार्लियामेंट को टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, और नानी पालकी वाला ने यूज किया आर्टिकल 50 में जो प्रोसीजर प्रेस्क्राइब किया गया था उसे समझाने के लिए कि एक्चुअली में कॉन्स्टिट्यूशन का वैल्यू क्या है। प्रोसीजर ये है बेसिकली देर शुड बी अ सिंपल मेजोरिटी, देर शुड बी अ स्पेशल मेजोरिटी जो इंडिया में भी है सिंपल, थर्ड पॉइंट था रेफरेंडम। Procedure said that whenever a bill is introduced to amend the constitution, it must be passed by the 2/3 of the referendum of the people. इसका मतलब कोई भी बिल को लोगों में इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा by any means, और लोगों को by 2/3 majority of the population or at least 2/3 majority of all those who are voting, उस बिल को पास करना पड़ेगा। उस बिल को पास करना पड़ेगा और अगर वो बिल पास होता है तो ही वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड होगा। अब पालकी वाला ने इसे यूज किया ये बोलते हुए कि इन द कॉन्स्टिट्यूशन, इफ द कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट्स विद द पीपल, इसका मतलब पीपल सबसे इंपॉर्टेंट है, दैट्स व्हाई आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स फॉर रेफरेंडम। अगर लोग चाहते ही नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड हो तो वो नहीं कर सकते। अब पालकी वाला का ये बोलना नहीं था कि इंडिया में भी रेफरेंडम होना चाहिए, बट उनका ये बोलना था जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को लोग चैलेंज कर रहे हैं और लोग उसके फेवर में नहीं है तो ये ऑटोमेटिकली शो करता है कि वी द पीपल गया, इसका मतलब बेसिकली पीपल अब टॉप पे नहीं रहे, गवर्नमेंट अब अपने आप को टॉप पे कंसिडर करने लगा है। ठीक है,
आई होप क्लियर हो, कुछ भी क्लियर नहीं हो, कुछ भी डाउट हो प्लीज चैट पे मैसेज करें, मैं उसे जेन्युइनली रिप्लाई करूंगा, जो भी आंसर पॉसिबल होगा, अगर अभी पॉसिबल नहीं होगा तो बाद में, बट आंसर मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, तीसरा और लास्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट, आर्टिकल 31C। तो मैंने ये कल नहीं एड्रेस किया था क्योंकि कल के लिए एसेंशियल नहीं था। 24th अमेंडमेंट जो है, 24th अमेंडमेंट से सिर्फ इतने ही नहीं आए थे जितना मैंने कहा था। आर्टिकल बेसिकली 24th अमेंडमेंट से सिर्फ आर्टिकल 368 चेंज नहीं हुआ था, 24th अमेंडमेंट से आर्टिकल 31C भी ऐड किया गया था। आर्टिकल 31C क्या बोलता है? आर्टिकल 31C बेसिकली बोलता है, अगर पार्लियामेंट को DPSPs मतलब डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी को अपहोल्ड करने के लिए फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करना पड़ता है तो वो सही है। ये एग्जैक्ट वर्ड्स हैं आर्टिकल 31C के। तो इसका मतलब कल अगर पार्लियामेंट एक लॉ बनाता है, सपोज आर्टिकल 39 क्लॉज बी एंड क्लॉज सी प्रोवाइड करते हैं कि जो कॉमनवेल्थ हो वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए कम्युनिटी में, वो कॉन्सेंट्रेटेड नहीं होना चाहिए बिटवीन अ स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल केरला लैंड रिफॉर्म्स एक्ट बोलता है कि जिनके पास वेल्थ है उनसे ले लेंगे आधा और सब में डिवाइड कर देंगे, तो वो सही है क्योंकि वो DPSP आर्टिकल 39 को अपहोल्ड करता है इवन इफ वो फंडामेंटल राइट टू प्रॉपर्टी को वायलेट करे। ये था आर्टिकल 31C, ठीक है। नानी पालकी वाला ने कहा ये आर्टिकल 31C टोटलिटेरियनिज्म का पार्ट है, मतलब डिक्टेटरशिप का पार्ट है। क्यों? क्योंकि इसमें डेमोक्रेसी नहीं है। डेमोक्रेसी क्यों नहीं है? फॉर 4 reasons। पहला, देयर इज नो इक्वालिटी। आप लैंड ले लोगे, ठीक है, बट उस लैंड का आप इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करोगे उसका क्या गारंटी है? पार्टी कुड फेवर इट ऑन पार्टी मेंबर्स। इसका मतलब कांग्रेस, फॉर एग्जांपल इंदिरा गांधी गवर्नमेंट था तो इंदिरा गांधी हैड टेकन अ लॉट ऑफ लैंड फ्रॉम पीपल यूजिंग दीज आर्टिकल्स। क्या गारंटी है वो लैंड यूज हुआ है लोगों के लिए? दूसरा प्रोविजन, नो फ्रीडम ऑफ स्पीच। लोगों के पास कोई राइट नहीं था कि वो वॉइस रेज कर सके इस प्रोविजन के अगेंस्ट। अगर आपको बोलना है कि ये प्रॉपर्टी हमको नहीं देना, नहीं, आप नहीं बोल सकते। कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन आर्टिकल 31C और लॉज पास कर रहे हैं गवर्नमेंट, प्लस वो लॉज को 9th शेड्यूल में डाल दे रहे हैं, इसका मतलब जुडिशियल रिव्यू भी नहीं हो सकता। तो नो फ्रीडम ऑफ स्पीच एट ऑल एंड नो पर्सनल लिबर्टी, सिमिलर कंटेंशंस। ऑब्वियसली स्पीच नहीं है, लिबर्टी भी नहीं। और लास्ट, प्रॉपर्टी विल बी एट द मर्सी ऑफ द स्टेट। स्टेट जब चाहे प्रॉपर्टी ले सकता है, जब चाहे प्रॉपर्टी दे सकता है। स्टेट चाहे तो प्रॉपर्टी के बदले में आपको कैश दे के छोड़ सकता है, चाहे आपके पास रहने के लिए घर हो या नहीं हो। और इसलिए पालकी वाले ने कहा ये चारों रीजंस के वजह से आर्टिकल 31C इज अ फीचर ऑफ टोटलिटेरियनिज्म। तो इसी के साथ पालकी वाले के आर्ग्यूमेंट्स खत्म हो गए। इससे कोई क्वेश्चन हो प्लीज पोस्ट करें। अब हम लोग बढ़ रहे हैं HM CRY के आर्ग्यूमेंट्स की तरफ। CRY रेस्पोंडेंट्स की तरफ से थे, तो मेक इट क्लियर, ये हमारा फैक्ट नहीं है बट स्टिल मेकिंग इट क्लियर। CRY वॉज नॉट एन अटॉर्नी जनरल, ही वॉज नॉट अ सॉलिसिटर जनरल। CRY को पोस्ट के लिए बोला गया था बट उन्होंने दोनों पोस्ट ठुकरा दी। उन्होंने कहा उन्हें आर्ग्यूमेंट करना अच्छा लगता है, ही लाइक्स टू रिप्रेजेंट द गवर्नमेंट, ही विल रिप्रेजेंट द गवर्नमेंट बट ही विल नॉट एक्वायर एनी गवर्नमेंट गिवन पोस्ट। उस टाइम अटॉर्नी जनरल CRY नहीं थे बट CRY ने रिप्रेजेंट किया इंडियन गवर्नमेंट को अलॉन्ग विद अटॉर्नी जनरल एंड सॉलिसिटर जनरल, ठीक है। तो अब CRY के आर्ग्यूमेंट्स पे आते हैं। CRY का फर्स्ट आर्ग्यूमेंट बेसिकली एक कॉम्पेरेटिव एनालिसिस था, तो इसे थोड़ा समझाना पड़ेगा। आर्टिकल 368 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इकलौता प्रोविजन ही है जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का अलाउ करता है, ठीक है। अब आप ये समझो आर्टिकल 2 कॉन्स्टिट्यूशन का क्या बोलता है। आर्टिकल 2 स्टेट को पावर देता है कि वो नए स्टेट्स एस्टैब्लिश या क्रिएट कर सकता है। इसका मतलब फॉर एग्जाम्पल गोवा, गोवा वॉज नॉट अंडर इंडिया, इट वॉज अंडर द पोर्तुगीज रूल, ठीक है। 1960 या 1961 में गोवा को इंडिया में एडमिट किया गया और वो पावर आता है आर्टिकल 2 के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है आर्टिकल 3 टू एस्टैब्लिश न्यू स्टेट्स। इसका मतलब फॉर एग्जांपल जब उत्तर प्रदेश को डिवाइड करके उत्तरांचल बना दिया गया, वो पावर भी आता है आर्टिकल 3 के अंदर। आर्टिकल 4 और रीऑर्गेनाइजेशन, फॉर एग्जांपल रीऑर्गेनाइजेशन का पावर आता है आर्टिकल 3 के अंदर। ये सारे कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का अलाउ करते हैं। आर्टिकल 169 इज विधान परिषद, बेसिकली स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल्स, बेसिकली कॉन्स्टिट्यूएंट स्पेसिफिकली नहीं बोलते कि स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल्स होने चाहिए बट प्रोवाइड करते हैं स्टेट चाहे तो बना सकती है, उसके लिए भी कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस डालने पड़ेंगे। और 5th शेड्यूल और 6th शेड्यूल जो है वो शेड्यूल्ड एरियाज का बात करता है। शेड्यूल्ड एरियाज वो एरियाज हैं जिनके लिए स्पेशल प्रोविजंस बनाए जाएंगे, वो मैटर ऑफ डिस्कशन नहीं है। मैटर ये है कि CRY का आर्ग्यूमेंट था ये सारे आर्टिकल्स भी कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए बात करते हैं, बट ऑल दीज आर्टिकल्स हैव अ रेस्ट्रिक्शन। क्या? इन आर्टिकल 2 यू कैन ओनली एडमिट स्टेट और एस्टैब्लिश स्टेट।
Article 3 only talks about reorganization. Similarly, all these articles have a one specific feature कि आप बस उतना ही कर सकते हो. But Article 368 has a plenary. इसका मतलब there is nothing specifically mentioned. Article 368 में अगर restrictions देने होते तो constitution framers डालते. ये था उनका argument. Article 368 therefore is not restricted. ये था सिरवाई का पहला argument. अब बढ़ते हैं उनके second argument की तरफ. तो एचएम सीवाई ने इस केस पे रिलाई किया मैकॉले वर्सेस द किंग. तो बेसिकली ये एक ऑस्ट्रेलियन सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है क्वींसलैंड से रिलेटेड. ये है इसका इशू इसमें केस में. बेसिकली तो ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली एक्चुअली क्वींसलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन उस टाइम अलग अलग थे. तो क्वींसलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से अगर क्वींसलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना है तो सिमिलरली एक बिल एनैक्ट करना पड़ता है. अगर वो लॉ बनता है तो चेंज हो जाता है. इस केस में किंग ने क्या किया था, उसने डायरेक्टली कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर दिया बिना कोई लॉ को इंट्रोड्यूस किए एक सिंपल ऑर्डर के थ्रू. तो इसलिए इसमें क्वेश्चन था वेदर अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन विदाउट एनएक्टिंग एन एनएक्टमेंट अ लेजिस्लेटिव एनएक्टमेंट इज इट वैलिड और नॉट. बेसिकली किंग का पावर चेक किया गया था, अमेंडिंग पावर्स को चेक किया गया था. सिरवाई यहाँ पे किंग को कंपेयर कर रहे हैं पार्लियामेंट से और वो दिखाना चाहते हैं क्योंकि इस केस में किंग के पास अनलिमिटेड पावर थे तो पार्लियामेंट के पास भी अनलिमिटेड पावर है. ये हैं डिडक्शंस जो सिरवाई ने बनाए इस केस को यूज करके. पहला, देयर शुड बी अ स्पेशल प्रोसीजर जो इंडिया में है. इफ यू सी आर्टिकल 368, तीन प्रोसीजर है. पहला, देयर शुड बी अ सिंपल मेजोरिटी बाय बोथ द हाउसेस. देयर शुड बी अ स्पेशल मेजोरिटी बाय बोथ द हाउसेस एंड देयर आर सर्टेन स्पेशल प्रोविजंस. अगर आपको वो स्पेशल प्रोविजंस को अमेंड करना है देन यू ऑल्सो नीड टू रेटिफाई इट विद हाफ ऑफ द स्टेट लेजिस्लेचर्स. ये हो गया, स्पेशल प्रोसीजर है, डन. सॉरी, या डन. सेकेंड, बेसिकली थर्ड सेकेंड उनका जो था वो उतना एसेंशियल नहीं था इसलिए मैंने सीधे डायरेक्टली उनका थर्ड डिडक्शन ले लिया है. उन्होंने कहा पावर किसी भी तरह का जो रेस्ट्रिक्शन है या लिमिटेशन है वो एक्सप्रेस होना चाहिए, उसे इम्पोर्ट नहीं करना चाहिए. इसका मतलब अगर आपको जनरली लगता है कि इस तरह के रेस्ट्रिक्शन एग्जिस्ट करने चाहिए ना कि एग्जिस्ट करते हैं, अगर आपको लगता है एग्जिस्ट करने चाहिए तो बस उस पर्पज के लिए आप उन्हें इम्पोर्ट नहीं कर सकते हो अनलेस वो एक्सप्रेसली मैंशनड हो. ये बोला गया था इस केस में जो सिरवाई ने इम्प्लीमेंट किया इसके हम लोग के केशन ऑन द केस में. उन्होंने कहा सिर्फ क्योंकि गवर्नमेंट को लगता है या कोर्ट्स को लगता है कि जनरल रूल है कि रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए तो होना ही चाहिए. नहीं, ऐसा नहीं है. अनलेस एक्सप्रेसली मैंशनड हो रेस्ट्रिक्शन नहीं हो सकता. और लास्ट पॉइंट है ब्रिटिश पार्लियामेंट का. तो बेसिकली यहाँ पे सिरवाई कहते हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट वन ऑफ द ओल्डेस्ट पार्लियामेंट है और ब्रिटिश के बहुत सारे कॉलोनीज थे और बहुत सारे कॉलोनियल लेजिस्लेचर्स थे. ठीक है, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इस सारे कॉलोनियल लेजिस्लेचर्स को पावर दिया था वो जो लॉ पास करना चाहे पास कर सकते हैं, जो अमेंडमेंट करना चाहे कर सकते हैं और किसी भी तरह का वेग लिमिटेशन उसमें नहीं रहेगा. तो कंपैरिजन ये है कि सिरवाई बोल रहे हैं जो लिमिटेशंस यहाँ पे पालकी वाला बात कर रहे हैं इम्प्लाइड लिमिटेशंस और बेसिक फीचर्स ये सब वेग हैं और इस तरह का लिमिटेशंस नहीं हो सकता है कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडिंग पावर में. ठीक है, तो बेसिकली ये था सिरवाई का लॉजिक या सिरवाई के आर्ग्यूमेंट्स. इसी के साथ पिटिशनर और रेस्पोंडेंट दोनों साइड के आर्ग्यूमेंट्स खत्म हो गए. तो अब हम आते हैं मेजोरिटी जजमेंट से. ठीक है, हम स्टार्ट करेंगे मेजॉरिटी जजमेंट से, वन बाय वन सारे जजमेंट्स में जाएंगे, फिर माइनॉरिटी जजमेंट में जो जो एसेंशियल होगा. ज्यादा लंबे जजमेंट्स नहीं है, मैक्सिमम सबने इक्वल जजमेंट सिमिलर जजमेंट्स दिए हैं, उसका भी रीजन है वो हम लास्ट में डील करेंगे. तो ये सारे जजेस जिस नाम में उसी ऑर्डर में, लाइक जस्टिस सिकरी, जस्टिस सेलर, जस्टिस हेगरे, दिस इज जस्टिस ग्रोवर, जस्टिस जगमोहन रेड्डी, जस्टिस मुखर्जी एंड ऑफकोर्स जस्टिस खन्ना. ओके, सो वी विल प्रोसीड विद चीफ जस्टिस एस एम सिकरी. चीफ जस्टिस एस एम सिकरी ने तीन पॉइंट्स में अपना रेशियो दिया. पहला, सर्टेन इनहेरेंट लिमिटेशंस. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब बेसिकली ये होता है कि इन द कॉन्स्टिट्यूशन देर आर सर्टेन इनहेरेंट लिमिटेशंस. अब ये इनहेरेंट लिमिटेशंस क्या होते हैं, ये होते हैं इनहेरेंट लिमिटेशंस, फंडामेंटल फीचर्स. ठीक है, तो बेसिकली उन्होंने कहा अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरह से अलाउड है, पार्लियामेंट हैज ऑल द राइट्स अगर टू थर्ड मेजोरिटी और सिंपल मेजोरिटी से पास हो जाता है तो, बट इट cannot abrogate fundamental rights और इट cannot change the fundamental features of the constitution. तो चीफ जस्टिस सिकरी ने बेसिक स्ट्रक्चर मेंशन नहीं किया बट उन्होंने फंडामेंटल फीचर्स मेंशन किया. ठीक है, अब देखते हैं ये फंडामेंटल फीचर्स क्या है. हाँ, जस्टिस सिकरी ने बताया ये फंडामेंटल फीचर्स क्या है. अकॉर्डिंग टू जस्टिस सिकरी दीज आर द फोर फंडामेंटल फीचर्स इन अ कॉन्स्टिट्यूशन.
सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो नानी पालके वाला बात कर रहे थे, रिपब्लिकन एंड डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. नाउ आई एम नॉट श्योर सबको रिपब्लिकन एंड डेमोक्रेटिक का एग्जैक्ट मीनिंग पता होगा. शॉर्ट में मैं बता देता हूँ, रिपब्लिक का मतलब बेसिकली होता है नॉमिनेटेड हेड. तो पहले जब किंग का टाइम होता था तब क्या होता था, किंग है उनका बेटा किंग बनता था, उनका बेटा किंग बनता था और ये चलता रहता था. मतलब एक हायरार्की था, लीनियस था, ठीक है. बट ऑन द अदर हैंड इन्होंने प्रोवाइड किया कि एक रिपब्लिक होगा, इसका मतलब बेसिकली एक नॉमिनेटेड हेड होगा, कोई हायरार्की फॉलो नहीं की जाएगी. ओके, दूसरा है डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. डेमोक्रेसी मतलब आपको सबको पता है, पीपल्स गवर्नमेंट. बेसिकली देयर विल बी एन पीपल अपॉइंटेड गवर्नमेंट. कोई भी ऐसे रैंडमली आएगा और बोलेगा आज से हम गवर्नमेंट है, ऐसे नहीं हो सकता. लोग जिन्हें अपॉइंट करेंगे वही बनेंगे. ये दो फंडामेंटल फीचर है. थर्ड, सेपरेशन ऑफ पावर्स. हमें पता ही है सेपरेशन ऑफ पावर्स. तो बेसिकली तीन चीज होता है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी. तो बेसिकली लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी, ये तीन ब्रांच होते हैं. ये तीनों ब्रांच एक दूसरे में इंटरफेयर नहीं करेंगे, सब अपना अपना काम करेगा और बस काम खत्म. इसे कहते हैं सेपरेशन ऑफ पावर. ये एक फंडामेंटल फीचर है. लास्ट पॉइंट है सेक्युलर एंड फेडरल कैरेक्टर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. वंस अगेन एक बार एक डील करेंगे सेक्युलर. सेक्युलर का मतलब ये नहीं होता है कि मतलब सारे रिलीजन सही है, सारे रिलीजन गलत है, ऐसा नहीं. सेक्युलर का मतलब ये होता है स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होगा. स्टेट कोई ऐसा लॉ नहीं बना सकता जो एक रिलीजन को फेवर करेगा और एक रिलीजन को फेवर नहीं करेगा, ठीक है. दूसरा है फेडरल कैरेक्टर. फेडरल कैरेक्टर का मतलब बेसिकली ये होता है कि एक स्ट्रॉन्ग सेंटर रहेगा और बाकी सारे स्टेट्स रहेंगे. इसका मतलब लाइक यूएस में जैसे होता है कि लाइक सेंटर और स्टेट ऑलमोस्ट इक्वल लेवल पे हैं. स्टेट्स का अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, सेंटर का अपना कॉन्स्टिट्यूशन है. इंडिया में ऐसा नहीं है. एक कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा जो कि सेंट्रल कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा और बाकी सारे स्टेट्स उसके अंदर आएंगे, भले ही उनके पास अपने लॉ बनाने का पावर है. ये चार जो है ये है फर्स्ट फंडामेंटल फीचर्स कॉन्स्टिट्यूशन के, जो चीफ जस्टिस सिकरी ने कहा था. अगर आपको अभी तक कोई भी डाउट हो तो प्लीज मेंशन करिए. चीफ जस्टिस सिकरी का जजमेंट खत्म हो गया, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे दूसरे जजेस की तरफ. जस्टिस सेलत एंड जस्टिस ग्रोवर ने जॉइंट जजमेंट दिया था. जस्टिस सेलत, तो अब जस्टिस सेलत और जस्टिस ग्रोवर के हिसाब से क्या था, बेसिकली कुछ चीज हर जगह रिपीट होगा, मैं उसे शॉर्ट में समझाता जाऊंगा. ओके, इन्होंने कहा था इम्प्लाइड लिमिटेशंस. ओके, तो बेसिकली इम्प्लाइड लिमिटेशंस का मतलब क्या होता है. ओके, सो बेसिकली इम्प्लाइड लिमिटेशंस का मतलब क्या होता है. तो आई थिंक आई मिस्ड वन थिंग. आई थिंक द डाइटर कॉनराड थिंग. जस्ट गिव मी वन सेकेंड. ओके फाइन, मे बी वो बाद में आएगा. ठीक है, आई विल कंटिन्यू डिस्कसिंग दीज. तो इम्प्लाइड लिमिटेशंस मतलब क्या, जो अभी तक हमने सुना था जस्टिस सिकरी ने क्या किया था, इनहेरेंट लिमिटेशंस. इन्होंने कहा इम्प्लाइड लिमिटेशंस कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिमिलर थिंग है. दोनों के अकॉर्डिंगली देर आर सर्टन इम्प्लाइड लिमिटेशंस. इसका मतलब आपके अमेंडिंग पावर में कुछ लिमिटेशन है, इवन इफ एक्सप्रेसली नहीं लिखा गया है, आपको उसे इम्प्लाई करना पड़ेगा. अब आप कैसे इम्प्लाई करोगे, इसके लिए शेलत और ग्रोवर ने एक वे दिया और वो है हमारा प्रीएम्बल. ओके, सो अब मैं इसे रीड करके समझाता हूँ. इन द लाइट ऑफ द प्रीएम्बल, तो लेट अस टेक वन थिंग फ्रॉम द प्रीएम्बल, सपोज इक्वालिटी. ओके, तो अकॉर्डिंग टू जस्टिस सेलत एंड ग्रोवर, equality that is mentioned in the preamble is the objective. Okay, and the entire scheme of the constitution and the provisions are aiming to achieve these objectives. ठीक है, तो अगर equality एक objective है जो preamble में लिखा हुआ है, तो article 14, 15, 16, 17, 18 plus DPSPs, for example article 39 जो कि wealth को accumulate करने का allow नहीं करते हैं, article 39A जो equal opportunity, equal legal aid ये सब provide करते हैं, ये सारे वेज हैं, ये सारे स्कीम ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए. तो जस्टिस शेलत और ग्रोवर के हिसाब से प्रीएम्बल में जो कुछ भी लिखा हुआ है, इट इज लाइक अ फंडामेंटल फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. और आप ये सारे फीचर्स को तभी चेंज कर सकते हो जब प्रीएम्बल का ऑब्जेक्टिव चेंज नहीं होगा. बस अब इसके बाद जस्टिस शेलत एंड ग्रोवर ने भी अपने लिस्ट दिए हैं बेसिक स्ट्रक्चर में क्या होने चाहिए. तो जैसे कि मैंने यहाँ कहा है बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट अ वीक कॉन्सेप्ट, तो ये पार्ट मैं समझा देता हूँ. तो बेसिकली ऐसा है, जजमेंट्स जो है एक अलग अलग ऑर्डर में आते हैं. ओके, सो जस्टिस सेलत एंड ग्रोवर से पहले जस्टिस खन्ना ने बेसिक स्ट्रक्चर समझाया था और ये क्या नाम है, पालके वाला ने आर्ग्यू किया था
और सीरवाई ने कहा था इट इज अ वेग कॉन्सेप्ट, तो उसे डिफेंड करते हुए सेलत एंड ग्रोवर ने कहा इट इज नॉट अ वेग कॉन्सेप्ट, और उन्होंने बताया व्हाई इट इज नॉट अ वेग कॉन्सेप्ट, बिकॉज उनके हिसाब से इट इंक्लूड्स ऑल दीज, वंस अगेन सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन रिपब्लिकन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ही ऑल्सो एडेड सॉवरेंटी, व्हाट जस्टिस सिक्री फॉरगॉट सॉवरेंटी। ओके, सॉवरेंटी का मतलब बेसिकली क्या होता है कि आप अपने कंट्री के इंडिपेंडेंस को बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हो, दैट इज सॉवरेंटी। नेक्स्ट इज सेक्युलर एंड फेडरल कैरेक्टर, वंस अगेन सेम। नेक्स्ट इज डिमार्केशन ऑफ पावर, बेसिकली सेपरेशन ऑफ पावर्स। ओके, इन्होंने डिमार्केशन वर्ड यूज किया है, बेसिकली इट मीन्स सेपरेशन ऑफ पावर्स। तो ये चार वही है जो जस्टिस सिकरी ने कहा था, दो इन्होंने ऐड कर दिया बेसिकली प्रीएम्बल से, डिग्निटी ऑफ द इंडिविजुअल एंड यूनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ द नेशन। ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू इट कैन बी इंटरप्रेटेड कि जस्टिस सेलत और ग्रोवर के हिसाब से प्रीएम्बल में जो कुछ भी लिखा है ऑलमोस्ट वो सब बेसिक फीचर है, यू कैन अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन एज लॉन्ग एज आप उसको अफेक्ट नहीं करो। ठीक है, ओके, नाउ द नेक्स्ट पेयर ऑफ जजेस, जस्टिस हेगड़े एंड जस्टिस ए के मुखर्जी। जस्टिस हेगड़े और जस्टिस ए के मुखर्जी ने भी जॉइंट जजमेंट दिया था, इसका मतलब कोई सेपरेट ओपिनियन नहीं है, दोनों का सिमिलर ओपिनियन है। एक ने ओपिनियन बेसिकली हेगड़े जस्टिस हेगड़े ने ओपिनियन दिया, ए के मुखर्जी ने अग्री किया। ओके, इनके हिसाब से पार्लियामेंट्स पावर टू अमेंड डिड नॉट इंक्लूड द पावर टू डिस्ट्रॉय और इमैस्कुलेट बेसिक एलिमेंट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, अब इन्होंने ये रेशियो तो दे दिया बट इन्होंने बताया नहीं कि बेसिक एलिमेंट्स होते क्या है। ठीक है, तो बेसिकली इन्होंने अग्री किया बाकी जजेस के साथ बट ये जरूरी नहीं समझा बताने कि बेसिक एलिमेंट्स क्या है। जस्टिस हेगड़े और मुखर्जी के हिसाब से बेसिक एलिमेंट्स टाइम टू टाइम कोर्ट्स डिसाइड करेंगे। ओके, अब ये पार्ट एक बार फिर से फोकस करते हैं। इट डिड नॉट इंक्लूड द पावर टू डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय मतलब आपको पता है फंडामेंटल राइट्स या बेसिक एलिमेंट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को हटाया नहीं जा सकता, और इमैस्कुलेट, इमैस्कुलेट का मतलब होता है वीकेन, रिड्यूस द स्ट्रेंथ, तो मतलब उसका स्ट्रेंथ रिड्यूस नहीं किया जा सकता। तो फॉर एग्जांपल आर्टिकल 14 इक्वालिटी, आप उसे हटा भी नहीं सकते और आप उसमें इस तरह के रेस्ट्रिक्शंस नहीं डाल सकते जो कि रीजनेबल नहीं है और उसके स्ट्रेंथ को पूरी तरह से रिड्यूस करते हो। ओके, तो जस्टिस हेगड़े और मुखर्जी का भी जजमेंट हो गया। ओके, एम आई विजिबल टू एवरीवन? या आई थिंक इट इज फाइन। ओके, सो जस्टिस हेगड़े और मुखर्जी का जजमेंट हो गया बट अभी खत्म नहीं हुआ। इससे पहले मैं नेक्स्ट स्लाइड में जाऊँ, कुछ चीज मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा। बेसिकली स्टार्टिंग में एकदम फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में एक बार आ जाइए, याद है 9th शेड्यूल आया था। ओके, मैं यहाँ लिखता भी जाऊंगा। ओके, तो 9th शेड्यूल आया था, 9th शेड्यूल 31B से आया था कॉन्स्टिट्यूशन के, जो कि अलाउ करता था कोई भी लॉ को 9th शेड्यूल में डाल दो तो वो जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। ओके, इट कैन नॉट बी जुडिशियली रिव्यूड। ओके, अब इसका बात वापस से क्यों करें, बिकॉज द 9th शेड्यूल वॉज इन क्वेश्चन इन शंकरी प्रसाद, सज्जन सिंह, आईसी गोलकनाथ, बट किसी ने नहीं कहा कि 9th शेड्यूल में जो लॉज ऑलरेडी डाल दिए गए उनका होगा क्या। सब ने क्या कहा, अमेंडिंग पावर अनलिमिटेड है, लिमिटेड है, अनलिमिटेड है, लिमिटेड है। पहली बार जस्टिस हेगड़े ने भले बहुत ज्यादा नहीं कहा और उन्होंने क्लैरिफाई भी नहीं किया बट जस्टिस हेगड़े ने मेंशन किया कि आखिर 9th शेड्यूल का होगा क्या, और ये बनता है आपका आज का नेक्स्ट फैक्ट, फैक्ट नंबर 2 और इन टोटल फैक्ट नंबर 5, द अनरेफर्ड 9th शेड्यूल। बेसिकली जस्टिस हेगड़े ने कहा कि जो लॉज 9th शेड्यूल के अंदर डाल दिए गए हैं और अब वो जुडिशियल रिव्यू के बियॉन्ड है, उनका भी जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, एक एक लॉ का जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है और वो वैलिड है या नहीं ये केस टू केस बेसिस पर डिपेंड किया जाएगा। प्लस उन्होंने ऐड किया ये सारे लॉज तब तक वैलिड है जब तक स्पेसिफिकली एक एक लॉ को चैलेंज करके अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर नहीं किया जाता। तो जो 9th शेड्यूल अभी तक अनमेंशन चल रहा था, एटलीस्ट इन्होंने मेंशन करके ये बताया कि सब कुछ जो अंदर है वो वैलिड है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसे चैलेंज नहीं कर सकते, आप चैलेंज डेफिनेटली कर सकते हो। ठीक है, तो अब हम लोग बढ़ते हैं जगन मोहन रेड्डी की तरफ। ठीक है, तो जस्टिस जगन मोहन रेड्डी, ही इज द लाइक द दिस इज द फोर्थ जजमेंट फॉर द मेजोरिटी एंड ही इज द सिक्स्थ जज ऑन बिहाफ ऑफ द मेजोरिटी। जगन मोहन रेड्डी ने कुछ अलग नहीं कहा बट एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट था, उन्होंने कहा पार्लियामेंट कैन अमेंड आर्टिकल 368, कोई इशू नहीं है, ऑल्सो आर्टिकल 13, ओके। ही ऑल्सो सेड दैट ही कैन पार्लियामेंट कैन ऑल्सो अमेंड ऑल द फंडामेंटल राइट्स। ओके, तो अकॉर्डिंग टू जस्टिस जगन मोहन रेड्डी पार्लियामेंट हैज द पावर टू अमेंड ऑल द फंडामेंटल राइट्स बट इट कैन नॉट टोटली एब्रोगेट, इमैस्कुलेट अगेन एंड डैमेज देम। इसका मतलब मैं आपको एग्जाम्पल समझाता हूँ सिंपल। जगन मोहन रेड्डी के हिसाब से कल अगर पार्लियामेंट फंडामेंटल राइट्स को चेंज करके बढ़ाना चाहे तो बढ़ा सकती है,
फंडामेंटल राइट्स को चेंज करके रिस्ट्रिक्शंस डालना चाहे तो डाल सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एब्रोगेट नहीं कर सकती, इसका मतलब एबॉलिश नहीं कर सकती, पूरी तरह से हटा नहीं सकती, इमैस्कुलेट नहीं कर सकती, इसका मतलब अनरीजनेबल रिस्ट्रिक्शन डाल के उसका स्ट्रेंथ को वीक नहीं किया जा सकता और डैमेज नहीं किया जा सकता। तो ये एक नया चीज था, अभी तक किसी ने नहीं कहा था फंडामेंटल राइट्स को अमेंड कर सकते हैं या नहीं। जगन मोहन रेड्डी ने कहा अमेंड कर सकते हैं एज लॉन्ग एज तुम लोग उसे एब्रोगेट, बेसिकली एज लॉन्ग एज उसे मीनिंगलेस नहीं छोड़ दो, ठीक है। इसी के साथ मैक्सिमम मेजोरिटी जजमेंट हो गए हैं और अब है जस्टिस खन्ना का जजमेंट। कोई भी क्वेश्चन हो अभी पूछ लो, क्योंकि अब आ रहा है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन। ओके आई फॉरगॉट, जगन मोहन रेड्डी ने भी कुछ थिंग्स को बेसिकली वही चार चीजों को बोला कि ये सारे बेसिक फीचर्स के पार्ट है। सेम थिंग जो पार्लियामेंट जो प्रीएम्बल में ऑलरेडी है, सॉवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, जस्टिस सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, and equality of status and opportunity. Basically, almost the entire preamble, Justice Jagan Mohan Reddy ke hisab se, these all are basic features of the constitution. Isse amend kar sakte hain, but isse abrogate, damage, emasculate nahi kar sakte. Theek hai? To ab finally hum log aate hain Justice Khanna ke judgment mein. Okay, yahan hai debtor conduct, my bad. फाइन, तो स्टार्ट करते हैं जस्टिस खन्ना ने बेसिक स्ट्रक्चर को एग्जैक्टली प्रोपाउंड कैसे किया और क्या कहा। ये है उनका इंस्पिरेशन। ऑब्वियसली बिसाइड्स जो जजमेंट हमने कल डिस्कस किया था, हमने कल एक पाकिस्तानी जजमेंट डिस्कस किया था जिसका नाम था फजलुल चौधरी, फजलुल कदीर चौधरी वर्सेज मोहम्मद अब्दुल हक। उस केस में पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था देर आर सर्टेन बेसिक फीचर्स ऑफ पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन विच कैन नॉट बी अमेंडेड बाई द पाकिस्तानी पार्लियामेंट। ओके, उससे इंस्पायर होके प्लस डायटर कॉन्ड्रैड के थ्योरी से इंस्पायर होके जस्टिस खन्ना ने प्रोपाउंड किया द डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर। अब डायटर कॉन्ड्रैड कौन है? डायटर कॉन्ड्रैड इज अ जर्मन ज्यूरिस्ट। ओके, ही इज डायटर कॉन्ड्रैड इज बेसिकली अ जर्मन ज्यूरिस्ट। उन्होंने एक बुक लिखा था, बुक का नाम था द लिमिटेशंस ऑफ अमेंडमेंट प्रोसीजर एंड कॉन्स्टिट्यूएंट पावर, ठीक है। तो डायटर कॉन्ड्रैड ने इम्प्लाई किया था, इसका एक थ्योरी है जिसे हम लोग कहते हैं थ्योरी ऑफ इम्प्लाइड लिमिटेशंस। डायटर कॉन्ड्रैड के हिसाब से आप यहाँ पे पढ़ो, एनी अमेंडिंग बॉडी, ओके फॉर एग्जांपल पार्लियामेंट, लेट अस टेक पार्लियामेंट, एनी अमेंडिंग बॉडी पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, ऑर्गेनाइज्ड विद इन द स्टैट्यूटरी स्कीम। वंस अगेन आर्टिकल 79 ऑर्गेनाइज करती है पार्लियामेंट को, तो पार्लियामेंट ऑर्गेनाइज्ड विद इन द स्टैट्यूटरी स्कीम। Howsoever verbally unlimited its power, इसका मतलब पार्लियामेंट कितना ही बोल ले कि उसकी पावर अनलिमिटेड है, इट विल ऑलवेज बी रेस्ट्रिक्टेड सो दैट इट डज नॉट चेंज द फंडामेंटल पिलर्स। ओके, अगर ये बहुत गंदा हो गया तो मैं क्लियर कर देता हूँ। ओके, फंडामेंटल पिलर्स, तो ये कहा था डायटर कॉन्ड्रैड ने अपने बुक में कि देयर आर सर्टेन इम्प्लाइड लिमिटेशंस व्हेन इट कम्स टू द अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। आप सब कुछ चेंज कर सकते हो बट यू कैन नॉट चेंज द फंडामेंटल पिलर्स। व्हाट आर दीज फंडामेंटल पिलर्स? ये बेसिकली धरातल है, फाउंडेशन, द फाउंडेशन ऑन विच योर कॉन्स्टिट्यूशन लाइज। In India's case, we can say the preamble, because preamble constitutes everything on which the constitution lies: equality, justice, fraternity, everything. ठीक है? अब देखते हैं इसे जस्टिस खन्ना ने कैसे यूज किया। ये है जस्टिस खन्ना का एग्जैक्ट कोट जो उन्होंने अपने जजमेंट में कहा, subject to the retention of the basic structure or framework of the constitution, I have no doubt that the power of amendment is plenary and would include everything, वगैरह वगैरह। Okay, so basically this is where basic structure comes into place. Justice Khanna ने कहा, you have to retain the basic structure of the constitution. Leaving that, you can change whatever you want. अब इसके साथ Justice Khanna ने एक और चीज कहा जो कि थोड़ा confusion create कर देता है। मेरे लिए confusion था, I hope आपको समझ में आ जाए। नहीं भी आए तो मैंने एक special wake हो जाए उसे समझाने का। सबका समझने का तरीका अलग होता है। अगर आपको समझ में नहीं आए तो प्लीज आप चैट पे मैसेज करिए या बाद में मुझे मैसेज कर सकते हो ग्रुप पर। मैं अभी ट्राई करूंगा समझाने का अपने वैसे। बिफोर दैट जस्टिस खन्ना ने एग्जैक्टली बोला क्या, उन्होंने कहा एसेंशियल फीचर्स आर दोज फीचर्स विच विल कीप द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इंटैक्ट। तो अब आप इसे इंटरप्रेट करो, इसका मतलब एसेंशियल फीचर्स जो अभी तक जस्टिस सिकरी, जस्टिस सेलत सब कह रहे थे एसेंशियल फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन is different from basic structure. इसका मतलब basic feature of the constitution और basic structure of the constitution दोनों अलग है।
जस्टिस खन्ना ने यह भी कहा, पार्लियामेंट कैन अमेंड द एसेंशियल फीचर्स एज लॉन्ग एज इट डज नॉट अफेक्ट द बेसिक स्ट्रक्चर। और अब ये तो पूरा ही श्योर हो गया कि एसेंशियल फीचर्स और बेसिक फीचर्स और बेसिक स्ट्रक्चर अलग है। यू कैन इवन अमेंड द बेसिक फीचर एज लॉन्ग एज द बेसिक स्ट्रक्चर इज इंटैक्ट। नाउ गिव मी जस्ट वन सेकेंड टिल यू डाइजेस्ट दैट। Yeah, I'm sorry. Take it, okay. Akriti raised hand. Just give me one second. Let me take if there is any question. Yes, Akriti, you can unmute yourself. I wanted to inform you that we are way over our 40-minute session. Okay, I'll proceed with the. I'll proceed with the. Find up in 5 minutes. ओके okay, तो जस्टिस खन्ना ने ये कह दिया, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट पे। डिफरेंस क्या है आखिर बेसिक स्ट्रक्चर और बेसिक फीचर में? नाउ सी, दिस इज लिटिल डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड। मैंने बहुत कोशिश की अच्छे से समझाने का, ठीक है। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे बेसिक फीचर से, ठीक है। बहुत सारे बेसिक फीचर्स आपको अभी तक पता है, सिकरी ने, जैसे ग्रोवर ने, जैसे सेलेटन, सब ने अपने अपना ओपिनियन दिया इस पे। स्टार्ट करते कुछ बेसिक फीचर से। ओके, इक्वालिटी इज वन बेसिक फीचर। ओके, सो इक्वालिटी इज वन बेसिक फीचर। डेमोक्रेसी इज वन बेसिक फीचर। फेडरलिज्म इज अनदर बेसिक फीचर। जुडिशियल रिव्यू इज अ बेसिक फीचर। रिपब्लिकन गवर्नमेंट इज अ बेसिक फीचर। फ्री एंड फेयर इलेक्शंस आर अ बेसिक फीचर। ये बाद में होल्ड किया गया था, बट कोई बात नहीं, ये एक बेसिक फीचर है। और सॉवरेंटी इज अ बेसिक फीचर। नाउ दीज आर बेसिक फीचर्स, दीज आर नॉट बेसिक स्ट्रक्चर। तो बेसिक स्ट्रक्चर क्या है? ये है बेसिक स्ट्रक्चर। This outline is the basic structure of our constitution. अब इसे आप समझिए, मैं एक example से समझाता हूँ, ठीक है। Let's take judicial review, ठीक है। Judicial review एक basic feature है, ठीक है। अब मैं आपको एक French constitution का example दूंगा। French constitution में आप article 10 में जाओगे तो आपको एक चीज मिलेगा जिसे कहते हैं constitutional council, okay? Constitutional council, spelling ignore करो, आप समझ गए, constitutional council। ये क्या करता है? देर आर 9 जजेस इन द कॉन्स्टिट्यूशनल काउंसिल जिसे गवर्नमेंट अपॉइंट करती है अलग अलग वे से, लाइक 3 जजेस फ्रॉम मेजोरिटी, 3 जजेस फ्रॉम लीडिंग पार्टी, 3 जजेस फ्रॉम माइनॉरिटी पार्टी जिसे हम विपक्ष कहते हैं इंडिया में, एंड 3 जजेस कॉम्बाइंड। ओके, ये 9 जजेस सारे लॉज का जुडिशियल रिव्यू करते हैं। सारे लॉज, जितने भी लॉज पार्लियामेंट से पास होते हैं, उन सब का जुडिशियल रिव्यू किया जाता है, इंश्योर करने के लिए कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पास ही नहीं हो। ओके, तो कल आप इमेजिन करो, सपोज एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आता है और आर्टिकल 13 गया, ठीक है। जुडिशियल रिव्यू इज टेकन, आर्टिकल 13 इज गॉन, और इसके जगह कॉन्स्टिट्यूशनल काउंसिल को बना देते हैं पार्ट और बोलते हैं अब वो सारे लॉज को रिव्यू करेगा। तो अकॉर्डिंग टू जस्टिस खन्ना ये एक एसेंशियल फीचर था, ये चला गया। बट अगर कॉन्स्टिट्यूशनल काउंसिल में जजेस हैं और वो अभी भी लॉ को जुडिशियली रिव्यू कर रहे हैं तो बेसिक स्ट्रक्चर अभी भी मेंटेन्ड है। इन वन वे और दी अदर वे जुडिशियल रिव्यू पूरी तरह से गया नहीं है। तो बेसिक फीचर और बेसिक स्ट्रक्चर में ये डिफरेंस है। इवन इफ आपको सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू नहीं कर सकता, बेसिक स्ट्रक्चर मेंटेन्ड है। लॉज जो है वो अभी भी आर्बिट्ररी नहीं हो सकते बिकॉज ऑफ दिस न्यू थिंग, बिकॉज ऑफ दिस न्यू एंटिटी। ये है डिफरेंस बिटवीन बेसिक फीचर और बेसिक स्ट्रक्चर। बेसिक फीचर को चेंज करके दूसरा फीचर लाया जा सकता है, बेसिक स्ट्रक्चर चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब टाइम है माइनॉरिटी जजमेंट का, ठीक है। माइनॉरिटी में 6 लोग थे। ये हैं वो 6 लोग, जस्टिस A.N. रे, पालेकर, जस्टिस पालेकर यहाँ पर नहीं है, आई एम सॉरी फॉर दैट, जस्टिस द्विवेदी, जस्टिस मैथ्यू, के मैथ्यू, जस्टिस हमीदुल्ला बेग एंड जस्टिस शिवाई चंद्रचूड़। ओके सॉरी, जस्टिस हमीदुल्ला बेग, नो, दिस इज जस्टिस हमीदुल्ला बेग, दिस इज चंद्रचूड़, दिस इज वाई वी चंद्रचूड़। ओके, माई बैड। ओके, नाउ लेट अस सी इन्होंने क्या कहा। ओके, तो बेसिकली ऐसा है कि जस्टिस A.N. रे, पालेकर, द्विवेदी और जस्टिस मैथ्यू चारों ने सेम चीज कहा, एक्चुअली 6 ने सेम चीज कहा, बट जस्टिस बेग और जस्टिस चंद्रचूड़ ने
एक एक एक्स्ट्रा पॉइंट्स कहे हैं तो हम उसे अलग से डील करेंगे, बट जस्टिस ए एन रे पालेकर और द्विवेदी मैथ्यू के जजमेंट्स एकदम सेम है, कोई एक्स्ट्रा स्पेशल रेशियो नहीं है, सेम रेशियो सब जगह है, तो इसलिए हम उसे साथ में ही डील करेंगे. ओके, तो आई थिंक हमारा 50 मिनट्स ऑफ द लेक्चर ओवर हो चुका है. नाउ आई रिक्वेस्ट वन थिंग, अगर ये थोड़ा बोरिंग हो रहा है या काफी टाइम हो गया है तो यू कैन चैट ऑन दैट, वी विल कंटिन्यू फ्रॉम इट हियर, मतलब टुमारो, वी विल कंटिन्यू टुमारो फ्रॉम हियर, कल स्टार्ट करेंगे. आई विल एंश्योर कि पूरा कवर हो आपका, 10 फैक्ट्स और सारा कुछ कवर होगा डेफिनेटली, क्योंकि बहुत कुछ अब और नहीं बचा है. तो लेट अस एंड दिस हियर, वी विल जस्ट स्टार्ट द क्वेश्चन आंसर राउंड इफ यू वॉन्ट. ठीक है, लेट अस एंड दिस हियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आज इसे खत्म करते हैं. मैं नहीं चाहता कि मतलब इतना बोरिंग हो जाए कि थर्ड डे कोई आए ही नहीं, ऑलरेडी थोड़ा एक्सीड हो गया है. कंप्लीट करते हैं हम लोग कल, माइनॉरिटी जजमेंट से कल स्टार्ट करेंगे. ठीक है, किसी को कोई भी क्वेश्चंस है, अब क्वेश्चन आंसर के लिए ओपन है सेशन, आप चैट बॉक्स में क्वेश्चंस डाल सकते हो, आकृति रेज हैंड करके आपके बिहाफ में पूछ सकती है. ओके, तो आई गेस कोई क्वेश्चन वैसे खास नहीं है. ठीक है, हम लोग इसे आज एंड करते हैं, कल कंटिन्यू करेंगे. थैंक यू सो मच एवरीवन पार्टिसिपेट करने के लिए. आई एम सॉरी थोड़ा सा लॉन्ग हो गया, मैं कल ट्राई करूंगा एक बार बेसिक स्ट्रक्चर वापस से एक बार शॉर्ट में बताने, क्योंकि कुछ लोगों ने स्किप कर दिया इसे. एनीवे, ये वीडियो अवेलेबल रहेगा हमेशा हमारे यूट्यूब चैनल पे. जस्ट वन सेकेंड. ओके, ये वीडियो हमेशा अवेलेबल रहेगा हमारे यूट्यूब चैनल पे. यस आकृति, यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ. या सो आई वांटेड टू कंक्लूड बाय सेइंग that we'll be covering. No, there isn't any questions, but if you have any questions, if you come up with anything, you can mail us, put it up on the social media, Instagram, Facebook, anywhere. We are available, we reply to all the messages 24/7, so you can come there, ask any questions or any doubts or anything. Particularly if you've missed out, then you can watch the video on YouTube. And yeah, that's all. And with respect to the quiz, I want you all to register, because you have an upper hand in winning. You are attending the talks and it will help you out. So please register. Don't just attend the quiz, guys. Please win the quiz. I would like you all to win the, I mean, everyone cannot win, but I would like one of you to win the quiz, not the other people who have registered outside who are not attending the lecture. And yes, I have a question here. Suman asked me to brief about the Pakistani judgment, the Fazlul Qadir Chaudhary judgment. Okay, I don't have a slide for that. Let me tell you. So basically, it was in the Pakistani Supreme Court. Just Chief Justice Cornelius was the judge there. Okay, so basically, what the question was ki Pakistani Supreme Court, Pakistani Parliament ne constitution ko amend kiya aur military rule ko allow kar diya. Okay, to question tha Chief Justice Cornelius ke samne kya ye allowed hai. That is the thing that was held there. So Fazlul Qadir Chaudhary mein bola gaya tha Pakistani Supreme Court ki Pakistani constitution mein bhi there are certain essential features. For example, like the parliamentary democracy, you cannot basically take these features away. This was held in the Pakistani Supreme Court, and this judgment basically influenced Justice Mudholkar, and Justice Mudholkar used it to give his dissent in Sajjan Singh versus State of Rajasthan. Agar aapko samajh mein aaya acche se to theek hai, agar fir bhi aapko by chance nahi samajh mein aaya, aapko main YouTube ka link bhej dunga video ka. प्लस आप मुझे अप्रोच कर सकते हो अलग से, फिर मैं आपको अलग से एक्सप्लेन कर दूंगा डिटेल में कि एग्जैक्टली जजमेंट में क्या हुआ था. ओके, वी विल टेक वन मोर क्वेश्चन. सी आई हैव वन मोर क्वेश्चन. रजत आस्क्ड मी टू एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन बेसिक फीचर एंड बेसिक स्ट्रक्चर. थैंक यू सो मच रजत, एटलीस्ट आई वॉज एक्सपेक्टिंग कोई तो मतलब होगा जो प्रॉब्लम नहीं समझाओ. ओके, आई यूज दिस स्लाइड अगेन इफ आई कैन एक्सप्लेन फ्रॉम दिस स्लाइड. You see, this part you understand, right? Okay, just one second, I'll unmute you, Rajat. This will be easy for me to explain. Rajat, you can unmute yourself. Hello. Yeah, you can hear me, right? Yes. तो आपको कुछ भी पार्ट जो नहीं समझ में आप बोलिएगा, ठीक है? मैं आपको समझाता हूँ. तो जैसे कि ये बेसिक फीचर, ओके, इक्वालिटी इज अ बेसिक फीचर, दीज आर ऑल बेसिक फीचर्स, सॉवरेंटी, रिपब्लिकन गवर्नमेंट, जुडिशियल रिव्यू, ऑल दीज आर बेसिक फीचर्स. ओके, एंड दिस आउटलाइन, बेसिकली दिस ब्रॉड आउटलाइन, दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर. तो इसका मतलब बेसिकली ये है
these features can be changed as long as structure is not changed. इसका मतलब constitution ये नहीं बोलता है कि judicial review होना चाहिए. Constitution ये बोलता है constitution supreme होना चाहिए. Even if judicial review is taken and still no bad laws are passed and the constitution is still supreme, the amendment that will take the judicial review will still stand. Okay. पक्का? Did you understand the French constitution judgment? जी. मतलब French constitution example that I gave. तो basically I hope you understand. फिर भी नहीं समझ में आया तो आप भी approach कर सकते हो personally, कोई problem नहीं है. Okay, ठीक है. Thank you. Thank you so much, Rajat. Okay, fine. So let me end this session. Thank you so much, everyone. Please come tomorrow. The third day of the session tomorrow we will be ending with the minority judgment quick, and then I'll tell you in short the aftermath of the judgment. Okay, so let us end this session. Thank you so much, everyone. Do participate in the quiz. You will have an upper hand, and Akriti has already mentioned a lot of things. Okay, everyone who wants to leave can leave now. I will just address one question that Vidhi has asked. It is a very essential judgment. I mean, it is not very matlab argumentative. It is a very argumentative point. Yeah, Vidhi, you can unmute yourself. Yes, sir. Yeah, so tumne jaise ye kaha basically ki like so that there is no bad law, there must be judicial review. Yeah. हाँ तो एकदम सही. ओके तो जुडिशियल रिव्यू ऑब्वियसली इसीलिए आया था सो दैट अगर कल कोई बैड लॉ होता है तो उसका रिव्यू कर सकते हैं. ओके तो जैसे कि मैंने कहा सपोज अगर जुडिशियल रिव्यू, आर यू कंफर्टेबल इन हिंदी? या श्योर. या फाइन. तो अगर सपोज जुडिशियल रिव्यू को हटा दिया जाता है बट उसके जगह देर इज समथिंग एल्स लाइक आई सेड कॉन्स्टिट्यूशनल काउंसिल, अगर एक कोई दूसरा एंटिटी क्रिएट कर देते हैं जो कि जुडिशियल रिव्यू कर रहा है बट जुडिशियल रिव्यू का पावर सुप्रीम कोर्ट से ले लेते हैं तो भी वो इनवैलिड नहीं है. इस तरह का अमेंडमेंट इनवैलिड नहीं है क्योंकि जुडिशियल बेसिकली यू सी आर्टिकल 13 बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जुडिशियल रिव्यू कर सकता है. ठीक है. और वो पावर हमने ले लिया अमेंडमेंट से और वो पावर दे दिया कॉन्स्टिट्यूशनल काउंसिल को तो भी वो चलेगा. क्यों? क्योंकि अपना बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो जुडिशियल रिव्यू का बात करता है. जुडिशियल रिव्यू होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट करे या हाई कोर्ट करे कोई फर्क नहीं पड़ता, कॉन्स्टिट्यूशनल काउंसिल भी कर सकता है. ये है जस्टिस खन्ना का लॉजिक. Okay. समझ में आया? Yes, sir. Thank you. अगर नहीं समझ में आया तो you can still approach me outside this. Yeah. चलो I'll end the session now. Thank you so much, guys. Thank you all. Hope to see you all tomorrow. Bye bye.